स्वागत है दोस्तों आपका जो मिला डालिया यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मैं आपका दोस्त प्रगट आपका स्वागत करता हूं आज के इस प्रोग्राम अनबॉक्सिंग में। दोस्तों आज हमने जो अपना माइक होता है बोया वन M1 बाई M1 उसको अपने अमेजोन से मंगवाया है। तो आज उसकी अपन करेंगे अनबॉक्सिंग, देखते हैं उसके अंदर क्या क्या होता है। और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना भाई, क्योंकि उसके अंदर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अमेजोन से वो मेरे को कितने का पड़ा है और क्या क्या उसके अंदर सामान होता है। तो गाइज देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। तो शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। आप देख रहे होंगे इस पे अमेजोन का बॉक्स पैकिंग है। तो शुरू करते हैं इसकी unboxing। ऑलराइट गाइस, ये है अपना बोया M1। ये रहा इसके अंदर बिल जो है, ये रहा अमेजोन का बिल है। ये रहा अपना बोया M1। तो देखते हैं इसमें अंदर क्या है मिलता है। इसके अंदर मिलती है एक मेन्यू गाइड, जिसकी अपने को कोई खास ज़रूरत है तो नहीं है। एक ये है, एक प्यारा सा पाउच है जिसके अंदर अपने कोई सामान डालेंगे, जिस पे बोया भी लिखा हुआ है। और बस इसमें तो इतना कुछ है। इसके अंदर मिलता है अपने को कुछ सामान, ये जो अपने माइक के लिए। ये रहा अपना बोया M1 कंप्लीट। गाइस आप देख रहे होंगे इसकी तार कितना लंबा है और ये कितना है। इसके अंदर अपने देखते हैं क्या क्या है। इसके अंदर अपने को मिल जाएगा एक बैटरी जो कि इसके अंदर लगेगा, ठीक है। एक ये रबड़ कवर है जो कि इसके ऊपर लगेगा, अपने इसके ऊपर लगा ही देते हैं माइक के ऊपर, ठीक है। थोड़ा सा टाइट है। ये क्लिप है जो अपने कॉलर पे लगाएंगे, उसमें इसको लगाने में प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये जो है जैक, ये अपने जो अपना DSLR कैमरा होता है उसके काम में आता है, उसके लिए होता है ये। तो इसको अपनी ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं अपना वीडियो फ़ोन से बना रहा हूँ, क्योंकि अभी मेरे पास DSLR नहीं है। तो गाइस आप देख रहे हैं जो मेरी अभी की वॉइस है वो इतनी क्लियर नहीं आ रही होगी, और जो बाद में अपने इसको लगा के आपको वॉइस दिखाएंगे इसकी वॉइस कितनी क्लियर आती है। तो गाइस दिखाते हैं इसकी वॉइस। तो आप देख रहे होंगे दोस्तों, अभी जो मेरी आवाज है वो आप तक पूरी क्लियर नहीं पहुंच पा रही होगी, क्योंकि मैंने अपना जो बोया बाई M1 है उसको हटा दिया है। तो आप सुन पा रहे होंगे मेरी आवाज थोड़ी सी गूंज रही होगी, कमरे के अंदर आवाज है जो मेरी आप तक क्लियर नहीं पहुंच रही होगी। अभी मैं आपको बोया M1 लगा के दिखाऊंगा, क्योंकि जो बोया M1 होता है उसकी क्वालिटी
अगर आपका वीडियो क्वालिटी अच्छा नहीं है लेकिन साउंड क्वालिटी अच्छा होना चाहिए, इसी वजह से आपकी जो वीडियो है वो अच्छा बन पाएगा। तो देखते हैं अपने बोया एम लगा के। तो दोस्तों इस वक्त जो मैंने बोया M1 अपने जो वापस लगा लिया है, तो दोस्तों अब देख रहे होंगे कि मेरी जो आवाज़ है आप तक बिल्कुल क्लियर पहुंच रही होगी। दोस्तों इस माइक के फायदे बहुत हैं, जैसे कि ये यदि आप अगर टिकटॉक वीडियो बनाते हो, लाइक वीडियो बनाते हो, उस पे आप अगर शायरी करते हो तो उस पे अपने इसकी क्वालिटी बहुत बढ़िया आती है। आप देख सकते हैं इसकी तार बहुत ज़्यादा लंबा है, अभी भी मेरे डिस्टेंस आप देख रहे हैं मेरे अंदर कितना है, लेकिन फिर भी इसका इतना जो केबल है वो बहुत है। इसलिए अगर आप दूर से भी वीडियो शूट करना चाहते हो तो ये आपके काम आ सकता है। तो दोस्तों जैसे कि अगर आपकी वीडियो है, उसमें अगर आपकी वीडियो जैसे आपका कैमरा इतना क्वालिटी अच्छा नहीं है, लेकिन अगर आपकी साउंड क्वालिटी अच्छा आता है तो उसकी वजह से आपकी वीडियो जो अच्छा बन पाता है। अगर वीडियो क्वालिटी इतना मायने नहीं रखता, अगर आपकी साउंड क्वालिटी बेस्ट है तो आपको ज़्यादा लाइक, ज़्यादा आपकी वीडियो को अच्छा बन पाएगा। तो देख रहे होंगे। तो दोस्तों मैंने आपको बोला भी था कि आपको मैं बताऊंगा कि ये मुझे अमेजोन से कितने का पड़ा है। तो दोस्तों ये मेरे को अमेजोन से जस्ट ओनली फॉर 820 रुपए का पड़ा है। जी हाँ, 820 रुपए का पड़ा है। और ये मैंने 2 दिन पहले ऑर्डर किया था और 2 दिन के अंदर ये मेरे पास पहुंच। वीडियो अच्छा लगा तो मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब करके साथ वाली टल्ली दबा के लाइक भी कर देना, और भाई का चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इससे भी अच्छी अच्छी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूंगा।